तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जान। धूली धूसर तुम्हारे ये गात, छोड़कर तालाब मेरी झोपड़ी में खिल रहे जलजात। परस पाकर तुम्हारा ही प्राण, पिघल कर जल बन गया होगा कठिन पाषाण। कवि अपने छोटे बच्चे को संबोधित करते हुए कहता है कि तुम्हारे छोटे छोटे दांतों से सजे हुए और भरे मुंह की मुस्कान इतनी आकर्षक है कि यह तो मृतकों में भी जान डालने की क्षमता रखती है। यह तो जीवन का संदेश देती है। तुम्हारे शरीर का अंग प्रत्यंग धूल मिट्टी से सना हुआ है। मुझे ऐसा लगता है कि तुम तालाब को छोड़कर मेरी निर्धन की झोपड़ी में खिलने वाले कमल हो। वह तालाब भी पहले पत्थर होगा, पर तुम्हारे प्राणों का स्पर्श पाकर वह पिघल कर जल बन गया होगा। छू गया तुमसे कि झरने लग पड़े शेफालिका के फूल, बांस था कि बबूल, तुम मुझे पाए नहीं पहचान। देखते ही रहोगे निमेष, थक गए हो, आंख लूं मैं फेर। क्या हुआ यदि हो सके परिचित ना पहली बार। कवि कहता है चाहे वह बांस हो या बबूल, पर तुमसे छूकर उससे भी शेफालिका के कोमल फूल झड़ने लगते हैं। कवि नन्हे से बच्चे से पूछता है, क्या तुमने मुझे पहचाना? क्या तुम बिना पलक झपकाए ऐसे ही मेरी ओर देखते रहोगे? क्या तुम थक गए हो? क्या मैं तुमसे मुंह फेर लूं? कोई ना बच्चे, ये पहली बार है, तुम मुझे पहचान नहीं पाए। तुम अभी छोटे हो, भोले और सुंदर हो। यदि तुम्हारी माँ ने माध्यम बनी होती आज, मैं न सकता देख, मैं न पाता जान तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान। धन्य तुम, माँ भी तुम्हारी धन्य, चीर प्रवासी मैं इत्र, मैं अन्य। इस अतिथि से प्रिय तुम्हारा क्या रहा संपर्क, उंगलियां माँ की कराती रही है मधुपर्क। देखते तुम इधर कनखी मार, और होती जबकि आंखें चार, तब तुम्हारी दंतुरित मुस्कान मुझे लगती ही बड़ी छविमान। कवि कहता है कि हे सुंदर दांतों वाले मेरे बच्चे, यदि तुम्हारी माँ तुम्हारे और मेरे बीच माध्यम न बनी होती, तो मैं कभी तुम्हें और तुम्हारी सुंदर मुस्कान को देख न पाता और न तुम्हें जान पाता। तुम धन्य हो और तुम्हारी माँ भी धन्य है। मैं तुम दोनों का आभारी हूँ। मैं तो लंबे समय से कहीं बाहर था, इसलिए मैं तो तुम्हारे लिए कोई दूसरा हूँ, पराया हूँ। मेरे प्यारे बच्चे, मैं तुम्हारे लिए मेहमान की तरह हूँ, इसलिए तुम्हारा मेरे साथ कोई संबंध नहीं रहा। तुम्हारे लिए मैं अनजान हूँ। मेरी अनुपस्थिति में तुम्हारी माँ ही तुम्हारा पालन पोषण करती रही। वही तुम्हारा दूध, घी, शहद, जल और पंचामृत से भोजन करती रही। तुम मुझे देखकर हैरान हो और तिरछी निगाह से देख रहे हो। जब कभी अचानक तुम्हारी और मेरी दृष्टि मिल रही है, तो मुझे तुम्हारे चमकते हुए दांतों से युक्त मुस्कान दिखाई दे रही है। सच में मुझे तुम्हारी दूधिया दांतों से सजी मुस्कान बहुत सुंदर लगती है। मैं तो तुम्हारी मुस्कान पर मुग्ध हूँ।